हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर एक ये बॉक्स है, पार्सल है। तो इसके अंदर देख सकते हैं एम्पलीफायर है, यहाँ पर गोल्ड AP55 ब्लूटूथ एम्पलीफायर इसके अंदर। ये 100 वाट का एम्पलीफायर है। तो यहाँ पर इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका प्राइस वगैरह आप लोगों को बताएंगे। तो इसके अंदर देख सकते हैं हमको ये देखने को मिल जाता है यहाँ पर बोर्ड, और इसके साथ साथ रिमोट देखने को मिलता है, जो कि इसका काफ़ी लुक अच्छा है। और यहाँ पर हमको 3 पीस कनेक्टर मिलते हैं इसके साथ में देखने को। तो इसको हम बाहर निकालेंगे यहाँ से। ये फ्रेंड्स, इस 100 वाट का हमारा ब्लूटूथ एम्पलीफायर बोर्ड है, इसके साथ ब्लूटूथ के साथ एम्पलीफायर बिल्ड है। तो जैसा कि फ्रेंड्स देख सकते हैं, ये वाले हमारे पास जो ब्लूटूथ कार्ड आते थे, तो इनको चलाने के लिए एम्पलीफायर को हमको अलग से लगाना पड़ता था बोर्ड को। तो ये देख सकते हैं हमारे पास ये एम्पलीफायर बोर्ड है यहाँ पर 2030 IC का, CD 2030 IC का। तो फ्रेंड्स ये हमारे 30 वाट की स्पीकर आराम से चला सकता है, 30 से 40 वाट की स्पीकर। और इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको मार्केट के अंदर 45-40 रुपये का आराम से मिल जाता है। मैंने इसको 40 रुपये में परचेज़ किया है, 2 पीस। ओल्ड लाजपत राय मार्केट से दिल्ली में। तो यहाँ पर इस तरह के जो है एम्पलीफायर को हमें लगाना पड़ता था। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये अब जो कंपनी ने नया मॉडल चला दिया है, ये देख सकते हैं फ्रंट से इसका जो है बिल्कुल सेम है सब कुछ। और इसके अंदर बस ऑडियो बोर्ड बिल्ड करके दे दिया है यहाँ पर 100 वाट का, 50 वाट के 2 स्पीकर, इस पर आप आराम से चला सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके साथ एंटीना की वायर जो है लगी हुई आती है। ये देखिए, ये हमारी इसकी एंटीना की वायर है। और यहाँ पर इसकी हीटसिंक देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी लगी हुई है। और ये देख सकते हैं इसके अंदर 8 वाट से लेके 24 वाट तक इसको दे सकते हो। लेफ्ट राइट स्पीकर के हमारे कनेक्टर हैं, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त हैं। पहले वाले आप देख सकते हो उसमें जो लगे होते हैं, उनसे बेस्ट क्वालिटी के कनेक्टर हैं इसके। और यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके अंदर कैपेसिटर वगैरह भी लगे हैं अच्छी क्वालिटी के। और एक साथ साथ रेगुलेटर भी लगा हुआ है 7805 का, जो कि हमारे ब्लूटूथ IC को पावर देता है ऑन करने के लिए इसको, डिस्प्ले वगैरह को। और यहाँ पर देख सकते हैं फ़िल्टर भी लगे हुए हैं 4 इसके अंदर। ये देखें, 4 फिल्टर लगे हुए हैं इसके अंदर। और ये 2 डायोड भी लगे हैं सेफ्टी के लिए, जैसे कि ये काफ़ी महंगा आता है मार्केट के अंदर, 600-700 रुपये 800 रुपये का। तो यहाँ पर ये अगर आप इसको बैटरी जो है उल्टा लगा देते हैं इसके अंदर, नेगेटिव का पॉजिटिव में, तो ये डायोड शॉर्ट होंगे, ये कार्ड नहीं ख़राब होगा पूरा। तो इसकी सेफ्टी के लिए यहाँ पर 2 डायोड लगा के दिए हैं कंपनी ने, ये बहुत ही अच्छी बात है। और फ्रेंड्स, और इसके देख सकते हैं हीटसिंक भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर इसको खोल के इसकी आप IC देख सकते हो, निकाल सकते हो। यहाँ से इसको ओपन करना है तो स्क्रू ड्राइवर से इसको निकाल सकते हो आप, हल्का सा हीट करके, बिना हीट के नहीं निकालना है। यहाँ पर अगर आपको IC देखनी है इसके अंदर की तो। और यहाँ पर इसके सामने फ्रंट देख सकते हैं पैनल। ये देखें, इसका ये फ्रंट पैनल है। तो यहाँ पर 3 पीस कनेक्टर हैं, तो इनके हम कनेक्शन करेंगे 2 स्पीकर के लिए और एक हम DC इनपुट के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं DC इनपुट वाले में लगाएंगे इसको हम इस तरह से। तो देख सकते हैं इसके कनेक्टर की भी काफ़ी क्वालिटी अच्छी है, इसकी वायर जो है मजबूत है, स्टील की वायर है इसके अंदर पेवर। तो यहाँ पर हम स्पीकर पर लगाएंगे इसको। ये देख सकते हैं 25 वाट 4 ओम का स्पीकर है हमारे पास। तो हम इसको टेस्ट कराने वाले हैं इसके अंदर। आप इस पर 50 वाट की स्पीकर चला सकते हो आराम से। तो यहाँ पर इसको हम सोल्डिंग कर लेंगे, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों को। ये देखें इस तरह से। अब दूसरे वाले स्पीकर को भी हम इसी तरह से कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम स्पीकर नहीं, ट्यूटर लेंगे। तो हमने दो ट्यूटर ले लिए यहाँ पर। अब दोनों को, नेगेटिव और पॉजिटिव को आपस में कनेक्ट कर देंगे। ये देख सकते हैं, यहाँ पर पैरेलली कनेक्ट करना है, सीरीज में नहीं कनेक्ट करना है। और इस पर भी हम सोल्डिंग कर देंगे दोनों को। ये जो हमारा कनेक्टर है, नेगेटिव पॉजिटिव को हम सोल्डिंग कर देंगे इसके ऊपर। ये देखें इस तरह से। तो इसके हमारे कनेक्शन हो गए हैं। अब इसको हम डायरेक्टली बोर्ड में लगाएंगे दोनों कनेक्टर। यहाँ पर इसके कनेक्शन बहुत ही अच्छे हैं, बस इस पर कनेक्टर है। और इसके कनेक्शन आप आराम से कर सकते हो, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है, कोई भी कठिन वाली बात नहीं है।
तो ये देखिए बस बहुत ही नॉर्मल कनेक्शन है। बस यहाँ पर ध्यान रखना है नेगेटिव पॉजिटिव का सिर्फ। तो इसको अब हम बैटरी देंगे और इसका पावर चेक करेंगे। तो पहले इसको हम सेट कर लेते हैं सही से, यहाँ पर जिससे कि आप लोगों को दिख सके। और यहाँ पर ये नेगेटिव पॉजिटिव को ध्यान से लगाना है। तो यहाँ पर हम 4 एम्पियर 12 वोल्ट, ये देख सकते हैं 12 वोल्ट 4 एम्पियर का एडाप्टर है, इससे पावर देंगे इसको। आप 12 वोल्ट की बैटरी से भी इसको चला सकते हो। तो यहाँ पर मैं वोल्टेज भी चेक करा देता हूँ इसके। तो ये देखें ये 12.3738 ऐसे आ रहा है, क्योंकि 12 वोल्ट है पूरा। इस पर लोड देंगे तो 12 वोल्ट हो जाएगा। तो इसको हम कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर इस पर आप सॉकेट भी लगा सकते हो और डायरेक्टली एडाप्टर से इसको करंट दे सकते हो। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका जो है डिस्प्ले पे पावर आ गया है, ये देख सकते हैं हाई ब्लूटूथ। अब इसको हम कनेक्ट करेंगे फ़ोन से। ये देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर है ये, जो ब्लूटूथ के ऊपर आएगा। तो साउंड प्ले करते हैं। तो ये देखिए इसका हम जो स्पीकर निकाल देंगे इस पर, और खाली ट्यूटर चला के देखेंगे खाली ट्यूटर का साउंड कैसा है, वो भी सुनाएंगे आप लोगों को। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस पर हम एक बार फिर से देख सकते हैं वोल्टेज चेक करा रहे हैं इसको। तो इस पर वोल्टेज भी ड्रॉप नहीं हो रहे हैं, क्योंकि स्पीकर वहाँ छोटे हैं। यहाँ पर बड़ा स्पीकर लगाएंगे तो हल्का सा वोल्टेज जो है ड्रॉप हो जाएगा। अगर आपकी पावर सप्लाई जो है एम्पियर की कम है, जैसे कि आप 2 एम्पियर चलाओ इसको, तो इस पर आपको थोड़ा सा वोल्टेज ड्रॉप मिलेगा और साउंड भी फटेगा इसका।
तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर ये अच्छे से वर्किंग कर रहा है। यहाँ पर बहुत लोग बताते हैं कि इसका जो है साउंड फटने लगता है वॉल्यूम इसका 8 से ऊपर करने पे। तो यहाँ पर बता दूं फ्रेंड्स आप लोगों को, अगर इस पर एडाप्टर एम्पेयर का लगाते हो तो उस पर साउंड फटेगा। तो यहाँ पर 4 से 6 एम्पेयर का एडाप्टर लगाना है।